नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल स्टडी विद एवरी न्यूज़ में। और दोस्तों, आज ARO का स्टेज 2 का टाइपिंग टेस्ट था और मेरे जो स्टूडेंट्स हैं उनसे मुझे पता करने पर पता चला कि किस तरह का मैटर मिला था टाइपिंग के लिए। तो मैंने सोचा आप लोगों से डिस्कस करूं उसके बारे में। तो दोस्तों, शुरुआत करते हैं इस चीज़ की। दोस्तों, अब की बार जो मैटर आया था टाइपिंग का वो पहले बाकी मैटरों से ज़्यादा कठिन था और कठिन मैटर होने के कारण जो अच्छे अच्छे टाइपिस्ट थे वो भी टाइपिंग कंप्लीट नहीं कर पाए। और इससे ये पता लग रहा है दोस्तों कि जो टाइपिंग की यानी कि स्टेज 2 की जो ARO की कट ऑफ है वो कम जाएगी अब, क्योंकि जो अंदाज़ा लगाया जाता है पिछली बार जो था कि लोगों ने 45, 46, 49 तक नंबर ले आए थे उसमें, अब की बार जो है 40 नंबर भी लाने के लिए लोगों को पसीने छुटाने पड़ गए होंगे, क्योंकि टाइपिंग का जो मैटर था वो बहुत ज़्यादा कठिन था और कठिन मैटर होने के कारण जो है टाइपिंग में भी दिक्कत आई बच्चों को। और दोस्तों, इससे बेनिफिट या घाटा कुछ भी कह सकते हैं, क्योंकि जो अच्छे टाइपिस्ट थे और उन्होंने क्वालिफाई करा था तो उन लोगों के नंबर वैसे भी अब भी ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि मान लीजिए जो अच्छी टाइपिंग कर रहा है बंदा, तो अगर मैटर कठिन है तो सभी के लिए कठिन है। अगर उसके नंबर कम आए हैं तो कम टाइपिंग वाले के नंबर और भी कम आएंगे। ये कह सकते हैं कि जो अच्छे टाइपिस्ट नहीं थे, पढ़ने में अच्छे बच्चे थे और उन्होंने अपनी मेहनत से एंट्रेंस क्वालिफाई कर दिया था स्टेज 1 का, लेकिन अब उनको दिक्कत आ सकती है क्योंकि टाइपिंग में उनके नंबर जो हैं, जो अच्छी टाइपिंग करने वाले लड़के थे उनसे कम ही रहने वाले हैं, क्योंकि जिसने भी 1 आध महीने के अंदर टाइपिंग स्टार्ट करी होगी उसके लिए मैटर वाकई कठिन था। तो दोस्तों, 40 नंबर जो है मैं समझता हूँ 50 में से वही सिक्योर स्कोर होगा। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, आप खुश रहें, यही हम ईश्वर से दुआ करते हैं।